वेलकम बैक नाजरीन। क्या हाल चाल है आपके? ठीक हैं आप? तबीयत ठीक है? ये हम निकल रहे हैं वापसी के लिए चाइना बॉर्डर पंजाब पास से। तो सर्दी इतनी थी कि ज़्यादा देर रुकने को दिल नहीं चाह रहा था वहाँ पर। मेरा ख्याल है कि जो भी आता है इधर मैक्सिमम भी कोई 30 मिनट, शायद 30-40 मिनट, 1 घंटा लगा लें रुकता है, इससे ज़्यादा तो नहीं रुकता यहाँ पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी प्यारी खूबसूरती देख के दिल तो बहुत खुश हुआ है। कितना प्यारा रोड है। पहाड़ चेक करें आप, कितने प्यारे हैं खंजराब के।